तो इन्हें फिक्स करने के लिए सबसे पहले मैंने इसको सेलेक्ट किया पूरे एज को और जी वाई थोड़ा छोटा कर लिया जैसा कि मुझे इमेज में दिख रहा है और इसको थोड़ा सा इस तरह से स्केल कर लिया क्योंकि इतना ज़्यादा वहाँ पर स्मूथ या शार्प नहीं है। थोड़ा सा फिर से स्केल कर लिया, पूरे को सेलेक्ट किया जी वाई और जिस तरह से यहाँ पर लाइनिंग बन जानी चाहिए कुछ इस तरह से लाइनिंग दे दी, जो कि कुछ इस तरह से है। ये पूरी तरह से हमारा सही है, हमको थोड़ा बहुत वुड ही एडजस्ट करना पड़ेगा और नीचे भी चेक कर लिया, चारों तरफ चेक कर लिया, सब ठीक है। तो लगभग सब कुछ ठीक ही है। थोड़ा-सा इसको पीछे की तरफ हम एडजस्ट कर लेंगे। इसको सेलेक्ट करके पूरी एज को सेलेक्ट किया और थोड़ा-सा पीछे की तरफ एडजस्ट कर लिया। कुछ इस थोड़ा-सा कम, कुछ इतना ठीक रहेगा। ऑलराइट, तो अब बारी है इसको कवर करने की। तो इसको कवर करने के लिए मैंने इनको सेलेक्ट किया, सारी एजेस को और इसको वाई डायरेक्शन में मूव कर लिया। इसको सेलेक्ट किया, पूरे लूप कट को और इसको वाई में मूव कर लिया। कुछ इस तरह से इसको भी, इसको भी, इसको भी। थोड़ा-सा लाइट को पीछे की तरफ लेके आना पड़ सकता है, तो वो हम ले आएँगे, लेकिन इसको थोड़ा-सा फिर भी आगे की तरफ एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं। थोड़ा-सा और आगे की तरफ। पहले लाइट को एडजस्ट करते हैं, तो जी वाई नहीं, जी थोड़ा-सा इस तरफ, जी वाई, जी एक्स, वाई, जी थोड़ा-सा सेपरेट ही होना चाहिए। थोड़ा-सा पीछे, अब ठीक है। थोड़ा-सा आगे, इसको ही थोड़ा पीछे करना पड़ेगा, तो थोड़ा पीछे। तो अब बिल्कुल ठीक है। तो ये हमारे ये पोर्शन बन के तैयार है, फटाफट ग्रिल को भी अपने को अनहाइड करते हैं। तो ये हमारी ग्रिल है जो कि सही तरह से बिल्कुल एडजस्ट हो गई है जैसा हम चाह रहे थे। बिल्कुल ठीक एडजस्ट हुई है। इस ग्रिल में हमको छेद करने होंगे, तो छेद करने वाला ऑप्शन वैसे मुझे पसंद नहीं आया। छेद वैसे बूलियन मॉडिफायर से हम कर सकते हैं या फिर अप्लाई कर सकते हैं अपने सब डिवीज़न और वायरफ्रेम को, पर उससे क्या होगा कि हमारे पास नंबर ऑफ वर्टिसेस बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो हम सीधा लाइट को यहाँ पर लगा देंगे क्योंकि वैसे भी लाइट इनको लाइट इसकी जगह को आराम से घेर सकती है। और रही बात यहाँ की, तो यहाँ हमने पहले से ही लाइट की जगह छोड़ रखी है। अब हमको ग्रिल बनानी होगी नीचे की तरफ भी, क्योंकि ये ग्रिल इतनी बड़ी नहीं है, काफ़ी छोटी है। तो अगेन मैं प्लेन ऐड करूँगा और या फिर प्लेन ऐड ना करके ऐसा करता हूँ, इस पूरी वर्टिस को चुना, इसको कैंसल कर दिया। पूरी वर्टिस को चुन के शिफ्ट डी और पी दबा के सिलेक्शन को बाहर कर लिया। कुछ इस तरह से इसका नाम लिया और सेलेक्ट करके वाईफाई मोड में गया और सबको दबा के एफ दबा के फिल कर दिया। अब बिल्कुल ठीक है, फटाफट सबको सब डिवीज़न सरफेस सब डिवाइड कर दिया। बड़ा ही अजीब सब डिवीज़न हो रहा है, वो शायद इसी वजह से कि मुझे लोकल व्यू में जाके वर्टिस मोड में आके इसको तरीके से मैच कराना होगा। तो इसके साथ इसको फिल कराया, फिल, अब शायद बिल्कुल ठीक है। तो अब इस पर हम सब डिवीज़न सरफेस मॉडिफायर आराम से लगा सकते हैं। पहले सब डिवाइड करते हैं इसको, एडिट मोड में आके, और वैसे लगा हुआ है वो ऑलरेडी पहले से ही।
तो करीब हमने इसको 1, 2, 3, 3 कट बहुत रहेंगे, 3 कट दे दिए और साथ में एक कुछ वर्टिसेस को डिसॉल्व कर दिया क्योंकि इनकी ज़रूरत हमें नहीं है। बिल्कुल ठीक है। अब वायरफ्रेम मोड इस पे लगाना होगा। पहले तो राइट क्लिक करके शेड स्मूथ और ये जो आगे से पोर्शन है थोड़ा सा इसको पीछे की तरफ मूव करना होगा, तो जी भाई क्योंकि थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, थोड़ा सा दूर और इसको थोड़ा सा दूर, या फिर ऐसे करते हैं सबको सेलेक्ट किया, लूप टूल्स, रिलैक्स, नहीं, या फिर फ्लैटन ठीक रहेगा, कोई फ़ायदा नहीं है, कर्व, कुछ भी काम नहीं कर रहा है, वैसे भी थोड़ा दिखाई दे रहा है हमें, जी वाई कुछ इस तरह से इसको थोड़ा दूर। हाँ तो अब बस एक ही काम, गए वायर फ्रेम मोड लगा दिया और ये हमारी वायर्स यहाँ पर लग गई है। यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम है, वो शायद इसी वजह से कि यहाँ वर्टिसेस थोड़ी ज़्यादा है, तो इसको और इसको मैं डिज़ोल्व कर देता हूँ। डिज़ोल्व, नहीं, इसको डिज़ोल्व करेंगे तो इसको भी डिज़ोल्व करेंगे और इसको मूव करेंगे, तो डिज़ोल्व, डिज़ोल्व। अभी भी कुछ ज़्यादा ही वायर फ्रेम लग गई है, वो इसी वजह से क्योंकि हम सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर के बाद लगा रहे हैं, जब हम ऊपर भी किया था। हम्म, अजीब सी ग्रिल है, सब डिवीजन को हटा देते हैं, इतनी बुरी भी नहीं लग रही है, थोड़ा सा सॉलिड भी कर देते हैं, सॉलिडिफाई मॉडिफायर लगा के ऊपर लगाएंगे वायर फ्रेम से, ताकि पीछे की तरफ थोड़ी बहुत चौड़ाई रहे। नहीं, नीचे ही ठीक है। इन 3 डॉट को दबा के आप ऊपर नीचे इसको मूव कर सकते हो। थोड़ी थिकनेस बढ़ा दी पीछे की तरफ, कुछ इतनी, और ये ग्रिल हमारी बन गई है। राइट क्लिक करके शेड ऑटो स्मूथ, राइट, तो शायद थोड़ा बेवल करना पड़े कि बहुत ज़्यादा स्मूथ है, या फिर सब सॉलिडिफाई को बंद करके देखते हैं, ऐसे भी बुरी नहीं लग रही है। इसके पीछे एक प्लेन लगा देंगे ब्लैक, ताकि हमको पीछे का कुछ दिखाई ना दे, जिससे क्या होगा सॉलिडिफाई मॉडिफायर की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब मैं थोड़ा बेवल लगा देता हूँ उस पर, बेवल नंबर 2, और ये थोड़ा सा शार्प कर देते हैं इसको। एडजस्ट ही नहीं हो रहा है, इतना ही रखते हैं जितना ऑलरेडी है। hey, अब इसके पीछे हमें एक प्लेन लगाना होगा, प्लेन भी उसी तरह से लगाएंगे, इसी को सेलेक्ट किया पूरे को और शिफ्ट डी दबा के वाई, और इसमें से वायर फ्रेम और बेवल हटा दिया। नहीं नहीं हटाना था, पहले तो मुझे सिलेक्शन पी दबा के बाहर लेना था। अब ठीक है, तो दूसरे वाले को सिलेक्ट किया पीछे वाले को और यहाँ से वायर फ्रेम हटा दिया कुछ इस तरह से, ताकि वो हमको दिखाई ना दे, और इसको हम बाद में ब्लैक कलर दे देंगे, थोड़ा बड़ा कर देते हैं, जेड, एडिट मोड में आके ऐसे जेड, इसको एडजस्ट करते हैं, तो जी भाई को भी जी भाई और इसको भी, क्योंकि मुझे दिखाई नहीं दे रही है फिलहाल, यहाँ पर है वो, जी जेड, जी वाई, है ना। तो ये हमारी ग्रिल भी बन के तैयार है। शिफ्ट ऑल टच करते हैं, क्योंकि सब कुछ शायद मैंने सिलेक्शन सब बंद करा के, तो शिफ्ट शिफ्ट 2 और 3 और दबा दूंगा, ऑब्जेक्ट मोड में 2 और साथ में शिफ्ट 3, और इस सबको उठा के अंदर की तरफ मूव कर लिया। हाँ तो गाड़ी लगभग बन जा रही है, ग्रिल बना दी, ग्रिल के पीछे भी हमको एक ब्लैक सरफेस देना होगा, क्योंकि और साथ में इसको यहाँ से सेपरेट भी करना होगा, क्योंकि ये यहाँ पर कट है ताकि ये खुल सके, तो वो हम अगले वीडियो में करेंगे।